हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये elak का लोड टेस्टर है। इससे बैटरी टेस्ट होती है। ये 2 व्हील का लोड टेस्टर है। इसकी हम बात करें अगर इसके फॉल्ट की, तो देखिए बैटरी लगाते हैं हम। ये देखिए, इसमें खाली 1 शो हो रहा है। देखिए, बाकी ये वर्क नहीं कर रहा है। ये हमने सेपरेटर लगाया है बीच में।